जय हिंद। बहुत बहुत स्वागत है आप लोगों का रवि आयुर्वेद में। साथियों, आप जैसा कि स्क्रीन पर देख सकते हैं, यह है मधुकासारी सिरप। मधुकासारी सिरप जो साथियों हैं, यह सिरप बहुत ही उपयोगी है गले की खराश के लिए और साथ ही किसी प्रकार के गले में जो प्रॉब्लम होती है उसके लिए। यह हर्बल कफ सिरप है। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि यह काश, श्वास, खराश, नज़ला जुकाम, गले की खराश, काली खांसी, श्वसन संस्थान में खराबियों के लिए और कफ को पतला करके निकालने के लिए यह बहुत ही अच्छा दवा है। अब हम बात करेंगे इसी कंटेंट की। तो इसमें साथियों त्रिफला है, हरे है, बहेरा है, काली मेथी है, पीपर है, उसके बाद आपका है जेठी मधु है, लिसोरा है, बहेरा है। ये बहुत सारी चीज़ इसमें मिलाए हुए हैं। कंटेंट्स में बहुत सारी चीज़ को मिलाकर और इसको बनाया गया है। खासकर यह जो है, ये बहुत कम समय में यह दवा जो है बहुत ही अच्छा मार्केटिंग कर रहा है, क्योंकि इसके 10 ml में ये सारी चीज़ इतना चीज़ मिलाया हुआ है। अगर हम इसकी कीमत की बात करें तो मात्र 75 रुपये में यह आपको खुदरा मूल्य में मिल जाएगा। और इसका निर्माता जो है वह श्री गौरी शंकर आयुर्वेद भवन, मुजफ्फरपुर, बिहार से यह बनाया हुआ है। मधुकासारी, ठीक है। अब हम इस पैकेट को खोलने का प्रयास करते हैं और खोल कर देखेंगे कि इसका जो लिक्विड है यानी सिरप जो है वो किस प्रकार का है और अंदर का मेनू में क्या लिखा हुआ है। तो देखिए, यहाँ पर इस पैकेट खोलने के बाद ये जो सिरप है बिल्कुल आम सिरप की तरह है, जैसा कि बाकी के सिरप होते हैं उसी तरीके का यह सिरप है। और इसमें भी वही चीज़ लिखा हुआ है जो इसके पैकेट पे लिखा हुआ था, लेकिन इसमें ml जो है यानी क्वांटिटी जो है वो ज़्यादा है, यानी 110 ml जो क्वांटिटी है, यानी 75 रुपये में 110 ml, यानी बहुत ही अच्छा है। यहाँ वो डोज भी दिया हुआ है कि 5 से 10 ml बड़ों के लिए दिन में 3 बार, और बच्चे जो हैं 2.5 ml से 5 ml दिन में 3 बार तक ले सकते हैं, या आप फिजिशियन के सलाह के अनुसार भी इसका प्रयोग कर सकते हैं। अब हम देखेंगे इसके मेनू बुक को कि इसके मेनू बुक में क्या लिखा हुआ है। तो इसके मेनू बुक में साथियों लिखा है कि इधर उर्दू में भी दिया हुआ है। इसके मेनू बुक में लिखा हुआ है कि मधुकासारी जो है वह कफ खांसी की सर्वोत्तम औषधि है। सभी प्रकार के खांसी व विभिन्न कारणों से उत्पन्न कफ विकारों के लिए अल्प समय में प्रसिद्ध हुई अत्यंत विश्वसनीय व गुणकारी औषधि है। यह मधुकासारी अनुभूत जड़ी बूटियों का संतुलित व हानि रहित योग है, जो नई व पुरानी खांसी में सभी उम्र के लोगों को जल्द व पूरा आराम दिलाती हैं। मधुकासारी निम्नलिखित में लाभदायक हैं, जैसे सूखी खांसी में, जिसको हम शुष्क काश भी कहते हैं, कफ युक्त खांसी और ब्रोंकाइटिस तीनों में। उसके बाद होता है बच्चों की काली खांसी, जिसको हुपिंग कफ भी कहा जाता है एलोपैथ में, और सर्दी जुकाम, प्रतिश्याय अर्थात नज़ला, गले की खराश और स्वर तंत्र में सोंठ, सूजन, प्रदाह, गले में जो सूजन हो जाता है उसके लिए, ठंड लगने पर या कफ विकार से उत्पन्न श्वास नलिका में अवरोधता, मौसम परिवर्तन सर्द गर्म के अनुसार, धूम्रपान व धूलकणों से उत्पन्न खांसी व कफ विकारों में, फेफड़ा के विभिन्न रोगों के सांकेतिक उपचार हैं। राज्य यक्षमा अर्थात टीबी, न्यूमोनिया, श्वास, स्नोफिलिया इत्यादि में यह लाभदायक है। चूँकि यह लिक्विड फॉर्म में है तो इसको आप ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन यदि गर्म पानी का सेवन करते हैं खाने के पश्चात या उसके साथ, तो यह विशेष लाभ आपको पहुंचाएगा। साथियों, यह था हमारा छोटा सा वीडियो आपके लिए। हमारा प्रयास आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। धन्यवाद।